एक गांव में एक बहुत बड़ा तोता घुस आता है। एक आदमी तोते को रस्सी से पकड़ लेता है और फिर उसे पिंजरे में बंद कर देता है। तोता भूख के मारे रोने लगता है। फिर एक बड़ा कौवा गांव में आता है और तोते को पिंजरे से बाहर निकालता है। फिर दोनों गांव के लोगों से बचकर भाग जाते हैं। कौवा कहता है, मैंने तुम्हें पिंजरे से आजाद किया, लेकिन अगर लोगों ने प्यार नहीं दिया तो दिल हमेशा कैद ही रहेगा। तोता आसमान की तरफ देखकर बोलता है, जो मुझे आजाद दिखना चाहते हो वो लाइक करो, सब्सक्राइब करो